गाइस ये पार्ट देख लो, ब्लैंक पार्ट लग गया है। इस पार्ट को टाइट कर दिया गया है और अभी मशीन को ऑपरेटिंग करने के लिए आकाश भाई पैरामीटर में कुछ करने जा रहे हैं। आप देख लीजिए पैरामीटर में वो क्या क्या करते हैं, इस मशीन को कैसे चलाया जाता है आप देख लीजिए। ये आकाश भाई है। अभी हम इनसे पूछते हैं अगर मशीन में कोई खराबी होता है या कुछ मशीन में कुछ हो रहा है तो आपको क्या करना पड़ता है। अभी हम आकाश भाई से पूछ लेंगे। ये देखो मशीन चलना स्टार्ट हो गया है और पार्ट में होविंग होना स्टार्ट हो गया है। ये पार्ट की कटिंग कर रहा है। अच्छा आकाश जी आप ये बताइए, अगर मशीन में कभी कोई इमरजेंसी कुछ होता है तो आप क्या करते हैं इसमें? लाल बटन दबाते हैं। हाँ यहाँ पर ना ये इमरजेंसी बटन दिख रहा है आपको, यहाँ पर ये लाल बटन को दबाकर ना मशीन को रोक दिया जाता है अगर मशीन में कुछ भी होता है। स्टॉप एंड साइकिल, यहाँ पे हम करते हैं जो पीस हमारा लगा हुआ वो पीस में वही पीस करके मशीन वहीं पे खड़ी हो जाएगी।